हाँ जी किदा दोस्तों, आज आप लैके आ गए वीडियो काज कफ सिर भारे। तकरीबन ज़्यादातर पता ही होगा क्योंकि जी दवाई है ना बहुत मशहूर तो पुरानी तो वधिया तो सस्ती आ। जिवें कि तुसीं हुणे सुनिया जानते तो हो गए हुणे तुसीं सारे इस मेडिसिन बारे। तकरीबन 100 तो 80-90% जानते हो गए, 10% जेह्ड़े नहीं जानते आ सिर्फ कादे वास्ते यूज होंदा क्योंकि एह्दा नाम काजिक्स कफ सिरप कोल्ड वास्ते प्रोक्टिव क्रोनिक एंड वूपिंग कफ। ठीक है जी, ये आयुर्वेदिक आ, बहुत पुराना तो सस्ती तो वधिया। 2-2 चमच 2-3 टाइम पीने दिहाड़ी च ते सही। हर एक मैडिकल स्टोर तो तुहानूं मिल जाएगी। ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਜੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ। सही है जी। जे तक तुम चैनल सबसक्राइब नहीं किया तो उन्होंने कर लो, तो वीडियो जरूर लाइक करके जाओ। तो जो वरतनी दवाई पहला दवाई वरतन तो पहला इनू शेक जरूर कर लो, लाओ फिर पियो। ठीक है, देसी तो बहुत ही ज़्यादा पुरानी ये दवाई तुरी आती है तो रिजल्ट भी बहुत वधिया आ रहा है। बाकी तुसीं दस्सिओ पी के तुहानूं किवें रिजल्ट मिलिया। ठीक है जी, अज लिए इन्ना ही, धन्नवाद। जे तक चैनल नहीं सबसक्राइब किया कर लो, तो वीडियो नूं जरूर लाइक करके रख छड्डो, तुहानूं होर इहदे रिलेटिव वीडियो मिलदियां रहन, तुहानूं हर एक मेडिसिन बारे नॉलेज मिलती रहे। ठीक है जी, बाकी तुसीं सब कुछ पढ़ लिया होना की इहदे विच। ਇਹਦਾ एक बारी तुहानूं मैं दोबारा फिर पढ़ा देना, पढ़ सकते जी। जे पास करके पढ़ना चाहते तो भी कर लो, नहीं तो मैं तुहानूं ठीक है जी। अज लिए इन्ना ही, अपने फ्रेंडों को भी तुम ये शेयर करके दस सकते ये चीज़ कदे वास्ते है, किवें वरती जाती है। ठीक है जी, ये वीडियो के नीचे शेयर का ऑप्शन आएगा, वो तो शेयर कर लो।